जी वेलकम टू माई चैनल। अज असीं लैके आए हैं वाटरफॉल क्वेबैक दे विच जिहड़ी ऑटवा तो 1 घंटे की ड्राइव दूर ने। ये बहुत सोहनी पिकनिक स्पॉट है। अपना पिकनिक वाला फूड लैके जा सकते हो। उत्थे टेबल्स लगे हुए हैं ऑलरेडी, तुसीं उत्थे बैठ के अपना लंच इंजॉय कर सकते हो। ये $7 की एंट्री है वाटरफॉल की। उस तो बाद तुसीं जिन्ना देर मर्जी उत्थे रह सकते हो। लाइक एंड सबसक्राइब करना ना भुल्लियो। असीं होर भी पिकनिक स्पॉट्स कवर करांगे। बदल दिंदी है पानी का ਉਹਦਾ पत्थर का दो तो पै गए मेरे, 2 ही सीगे मेरे भी। दो पैंदे, तीजा तो वही भुलेखे पै गया जो पै गया। इन्ने तुसीं चांस ले ले, हुण तो तीजा पैना ही चाहिए। नेड़े मार फिर पऊगा। ज़्यादा नेड़े हो गया। थोड़ा स्लिम जा पत्थर लग ना। 2